प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट केक। चॉकलेट केक को हिंदी में चॉकलेट केक कहते हैं। यह मीठा और बहुत स्वादिष्ट होता है। ये है चॉकलेट केक। प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल केक। पाइनएप्पल केक को हिंदी में अनानास केक कहते हैं। यह खट्टा मीठा होता है। ये है अनानास केक। प्यारे बच्चों, देखो रेड वेलवेट केक। रेड वेलवेट केक को हिंदी में रेड वेलवेट केक कहते हैं। यह नरम और क्रीमी होता है। ये है रेड वेलवेट केक। प्यारे बच्चों, देखो ब्लैक फॉरेस्ट केक। ब्लैक फॉरेस्ट केक को हिंदी में ब्लैक फॉरेस्ट केक कहते हैं। इसमें चॉकलेट और क्रीम होती है। ये है ब्लैक फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, देखो बटर स्कॉच केक। बटर स्कॉच केक को हिंदी में बटर स्कॉच केक कहते हैं। इसमें कुरकुरे टुकड़े होते हैं। ये है बटर स्कॉच केक। प्यारे बच्चों, देखो वनीला केक। वनीला केक को हिंदी में वनीला केक कहते हैं। यह हल्का और मुलायम होता है। ये है वनीला केक। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी केक। स्ट्रॉबेरी केक को हिंदी में स्ट्रॉबेरी केक कहते हैं। ये गुलाबी और मीठा होता है। ये है स्ट्रॉबेरी केक। प्यारे बच्चों, देखो रेनबो केक। रेनबो केक को हिंदी में रेनबो केक कहते हैं। इसमें कई रंग होते हैं। ये है रेनबो केक। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट केक। फ्रूट केक को हिंदी में फ्रूट केक कहते हैं। इसमें अलग अलग फल होते हैं। ये है फ्रूट केक। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी केक। कॉफी केक को हिंदी में कॉफी केक कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता है। ये है कॉफी केक। प्यारे बच्चों, देखो कैरेट केक। कैरेट केक को हिंदी में गाजर केक कहते हैं। ये हेल्दी और स्वादिष्ट होता है। ये है गाजर केक। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो केक। मैंगो केक को हिंदी में आम केक कहते हैं। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये है आम के केक। प्यारे बच्चों, देखो ब्लूबेरी केक। ब्लूबेरी केक को हिंदी में ब्लूबेरी केक कहते हैं। इसका स्वाद हल्का खट्टा होता है। ये है ब्लूबेरी केक। प्यारे बच्चों, देखो ओरियो केक। ओरियो केक को हिंदी में ओरियो केक कहते हैं। इसमें बिस्कुट का स्वाद होता है। ये है ओरियो केक। प्यारे बच्चों, देखो किट कैट केक। किट कैट केक को हिंदी में किट कैट केक कहते हैं। ये चॉकलेट से सजा होता है। ये है किटकैट केक। प्यारे बच्चों, देखो कपकेक। कपकेक को हिंदी में कपकेक कहते हैं। ये छोटा और प्यारा केक होता है। ये है कपकेक। प्यारे बच्चों, देखो प्लम केक। प्लम केक को हिंदी में प्लम केक कहते हैं। ये सूखे फलों से बनता है। ये है प्लम केक। प्यारे बच्चों, देखो चीज केक। चीज केक को हिंदी में चीज केक कहते हैं। ये बहुत क्रीमी होता है। ये है चीज केक। प्यारे बच्चों, देखो फॉन्डेंट केक। फॉन्डेंट केक को हिंदी में फॉन्डेंट केक कहते हैं। इस पर सुंदर डिजाइन बने होते हैं। ये है फॉन्डेंट केक। प्यारे बच्चों, देखो व्हाइट फॉरेस्ट केक। व्हाइट फॉरेस्ट केक को हिंदी में व्हाइट फॉरेस्ट केक कहते हैं। ये सफेद क्रीम से बनता है। ये है व्हाइट फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।